الحمد لله والصلاة على نبيه أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم سارے احباب محبت اور پیار نال بیک صبح پڑھو الصلاة والسلام ذوق اور محبت نال ایک بار پھر پڑھو الصلاة والسلام گرامی قدر سامعین و حاضرین آپ حضرات نے اس گراں اتھر شریف وچ پہلی باری نوجواناں دی میزباناں دی دعوت تے بندہ ناچیز راول پنڈی تو آپ دی خدمت وچ آ کے موجود اور حاضر ہے دعا فرماؤ اللہ سب نہ آنا بہنا قبول کرے قیامت نے دن اجنی اس بیٹھک نہ صدقہ اللہ سونا میری تے تساں سارے پائیاں نی بخشش اور مغفرت فرمائے وعلمک سکھایا اللہ نے آپ کو اے محبوب ما لم تکن تعلم وہ جو آپ نہیں جانتے تھے وکان فضل اللہ علیک عظیما اور سونے محبوب تواڈے تے اللہ دا فضل عظیم ہے اے ہی میری تقریر ہے اور اس سے دی میزباناں نے فرمائش کی تھی ہے اتھوں ہی شروع کرنی ہے ایتھے ہی مکانی ہے اگے پچھے بڑیاں سڑکاں تے گلیاں جا رہی ہونیاں میں جڑی سڑک نپ لواں او مینوں خوشاب لے جائے یا پیڑی خان لے جائے میں پھر او سڑک کدے نہ چھوڑی اتھوں ہی تقریر شروع کرنی ہے ایتھے ہی مکانی ہے تقریر شروع کرن تو پہلے توانوں تھوڑا جیا میں چیک کرنا ہے بھائی کیڑا ایتھے ہی بیٹھے ہے تے کیڑا گھر بیٹھے ہے کیڑا غیر حاضر ہے تے کیڑا حاضر ہے الیکٹریشن بلاؤ نا او پہلے ٹیسٹر لا کے چیک کردا ہے بھائی کرنٹ آ رہا ہے یا نہیں آ رہا کرنٹ آ رہا ہوئے تے بلب لاندا ہے نہیں تے پہلے میٹر تو جا کے تار چھیڑدا ہے بھائی کرنٹ کیوں نہیں آ رہا میں ٹیسٹر لا کے اتھر والیاں نو چیک کرنا ہے بھائی کرنٹ آ رہا ہے یا نہیں آ رہا اور پہلے فکرے تے ہی میں سمجھ جانا ہے بھائی تساں تقریر سننی ہے یا نہیں سننی اگر تہاڈا ذوق ہویا تے میں تقریر اگے کراں گا نہیں تے 15 منٹاں وچ میں کھیڈ مکا کے تھلے لے جانا جے توجہ ہن میری طرف رکھنی ہے پڑھن پڑھان وچ کمی تاں رہ جاندی ہے کہ پڑھان والا استاد لائق نہ ہوئے اگر پڑھان والا تے لائق ادھر تک ادھر تے پڑھن والا اس نے مغز وچ گل نہیں آنی ترے ترے واری استاد جب تک گل نہ کرے تے اس دے دماغ وچ گل نہیں آنی تاں وی پڑھن پڑھان وچ کمی رہ جاندی ہے تے اگر اے دو گلاں نہ ہون پڑھان والا وی تگڑا ہوے پڑھن والا وی ٹھیک ہوے پھر تری کمی دی وجہ اے ہے کہ جڑی کتاب پڑھائی جا رہی ہے او اوکھی ہوے نصاب جڑا پڑھایا جا رہا ہے او مشکل ہوے ہن میں تگڑے رہے او ذرا تساں پنیری ساری اگے بٹھا دیتی ہے تے وڈے بندے پیچھے بٹھا دیتے نے کم نہ کریا کرو ہن میں تگڑے رہے ہو میں چیک کرن لگا پڑھان والا خدا ہوے او ہو
टैप है हो तुसा त्री नंबर लैन त्री तेती आला पास जे तेती आला त्री आला फेल जे ए न करे हो पढ़ाण आला खुदा होवे पढ़ने वाला मुस्तफा होवे ते जेड़ी किताब पढ़ाई जा रही है वो कुराने पाक होवे फिर कोई पढ़न पढ़ाण विच कमी रहिंदी है बोल लो यारा आए हाय अल्लाह फरमांदा है सोणिया पढ़ाण वाला ही मैं पढ़ने वाला है तू ते जेड़ी शै पिया पढ़ाना वो ही कुरान फिर ईमान नाल दसो अथर वाले हो कमी रहिंदी आए हाय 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 बड़ी मेहरबानी कीती है मेरे मेजबाना ने उन्हें टाइम नाल मैनू वक्त दे दिता है आटा गुन्नण दा भी टाइम है हांडी पकाण दा भी टाइम है सौण दा भी टाइम है जागण दा भी टाइम है ते तकरीर नवी टाइम है ना हुण ए ते नहीं ना भी बंदा एक बजे आके बह जाए ये भला होवे मेजबाना दा उन्हें जल्दी मैनू माइक दे दिता है ते मैं कोशिश करांगा तुहाडा ज़ौक पूरा करा एक बारी मेरी मर्जी नाल सुभान अल्लाह बोलो एक बारी अपनी मर्जी नाल सुभान अल्लाह बोलो एक बारी बीमारां दी शिफायाबी वास्ते सुभान अल्लाह बोलो एक बारी मरहूमीन दी बख्शिश वास्ते सुभान अल्लाह बोलो एक बारी जानशीन अमीरुल मुजाहिदीन हजरत अल्लामा मौलाना साद हुसैन रिजवी साहब की रिहाई वास्ते और तहरीक लब्बैक की कामयाबी वास्ते सुभान अल्लाह बोलो और एक बारी रोड दे पक्के होण वास्ते सुभान अल्लाह बोल आ हुण हस्सो सारे ते तुसां ही वोट जिन्हां नूं देंदे रहे हो फिर पता ही है वो आके ना ते जिहड़ियां पुरानियां सड़कां उहनां दे इफ्तिताह पे करदे ने त्रै साल जिहड़े गुजार बैठे ने दो डेढ़ साल बाकी है पता नहीं अगे असां नाल की करनगे असां मीटर दे मीटरां वास्ते और गैस दियां कनैक्शन वास्ते और सड़कां ते रोडां वास्ते तब्दीली वास्ते वोट दिता सी लेकिन तब्दीली कोई नहीं सानू त्रै साल नज़र आई जिहड़ा कोई मुल्क दा पहला नूर सी वह भी चला गया अगले साल वादा करो इलेक्शन जब भी आएंगे सड़कें बने ना बने मीटर लगे ना लगे गैस लगे ना लगे एक बारी ते 70 साल दे अंदर नबी पाक दे नाते वोट दे के विखा दे हो यार ये सड़कां बननियां ही बननियां जे इस तक लवे हो ये मीटर लगने ही लगने जे ये ना ने रुक सकदे लेकिन एक बार हुसैन के नाने को इलेक्शन में याद करो इंशाल्लाह इस मुल्क पे खुदा का भी करम होगा मुस्तफा का भी करम हो जाएगा वादा करते हो या नहीं करते हो आबाद रहो बस मैं राजी हाँ तुहाड़े ते बस हुण अगे तकरीर करदे हां हुण थोड़ी देर बाद मैं कन्ना ते भी हाथ रखणे तुसीं बस सोचणे हो सो भी मौलवी साहब कन्ना ते हाथ रखण नाल ना ते बड़ा मजा आवे यार मैं कन्ना ते हाथ रख लैना ते सुर भी मैं ला लैना लेकिन थोड़ा जिहा मेहरबानी करो मेरा साथ दिओ मैं चुके इस मस्जिद दा नाम पीर मुहम्मद करम शाह लज़री दे नाल आले पीर करम शाह साहब ने सारी जिंदगी इल्म वंडिया सारी जिंदगी बच्चियां नूं पढ़ाया है कुरान दा इलम पढ़ाया है हदीस दा इलम पढ़ाया है ते अज उन्हां दी लगे बूटे और बाग विच मैं एवें दौड़े पढ़ के टुर जावां गल्लां चंगियां नहीं मेज़बाना नहीं मेहरबानी है उन्हां इक उनवान मेरे जिम्मे लाया है हुण अगे तुहाडा ज़ौक है अद्धा घंटा सुनो या मैनूं 45 मिनट बर्दाश्त करो या घंटा बर्दाश्त करो मैं अज अपनी ताकत नाल नहीं पढ़ना तुहाडे ज़ौक नाल पढ़ना है मेरे वीरो और दोस्तो 11 नौजवान 10 नौजवान हत्थां विच बर्तन लैके खलोते एक सोहना जिहा जना कुर्सी ते बैठे है और जेड़े हत्थां च लैके बर्तन खलते ना ये मंगते ते जेड़ा कुर्सी ते बैठे है ना ये बादशाह है ते जेड़े ए खलते ना अगे इधर तको इन्हां नूं नहीं पता भई कुर्सी ते ओ ही बैठे है जिन्हों रात दे अंधेरे विच खूह छट के आ गए सा लेकिन जेड़ा कुर्सी ते बैठे है ना इन्हों पता लग गया मेरे वीर आ गए हाय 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 इन्हों पता लग गया मेरे वीर आ गए आज लोग कहते हैं नबी पाक को गैब नहीं है मैं आख्या कुरान पाक पढ़ औतरिया तेनों पता लगे भाई कुरान ने किस चीज़ को गैब कहा है मैं कुरान पाक दियाँ 2-4-5 आयत पढ़नियाँ जिस विच अल्लाह ने गैब नू बयान किया है और गैब का लफज बोले है तो तुहानू ये दसना है भाई गैब अल्लाह ने कि चीज़ नू आख्या है तवज्जो है मेरे यहाँ भाइयों की नारे तकबीर नारे रिसालत नारे तहकीक नारे हैदरी उलमाए अहले सुन्नत बस मैं राजी हूं
अपने बाइया ते नारे भी जरूर लायो, लेकिन थोड़ा जहा मैनू सीधा पदरा करन दियो जरा रोड नू। पहले सीधा पदरा होवेगा तो फिर गड्डी चलेगी। मेरे वीरो और दोस्तों जेडे अगे खलते ना, इन्हां नू नहीं पता भाई ये ओ ही है खूह वाला, ते खूह वाले नू पता लग गया आ गए। हाय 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 आ गए। ते आपने इधर तको चेहरे ते नकाब पाया वे सी, ते जू ही चेहरे तू नकाब लाया ना ते भाइयां दी अखां ताड़े लग गई, उन्हें उंगलियां दा नथले पा लिया, उन्हें आख्या आ इन्नकल अंत यूसुफ। ये गल हो रही, ये गल हो रही, लेकिन हुण मैं जिहड़ी करन लगा ना ओ हो रहे। आपनू पता लग गया मेरे वीर आ गए, ते मुस्करा के फरमाया दस ही हो या ज्यादा हो। उन्हें आख्या ना बारह सा बारह, एक गुम हो गया एक अबेरा कोल है। ते आपने फरमाया जिहड़ा वालिद साहब कोल है ना अगली बारी उन्हें भी नाल लै आओ, ते कणक दी एक बोरी फालतू देसा। ओ गए ना, ते अगली बारी अपने भाई बिन्यामीन नू भी नाल लैके आ गए। मैं तेजी नाल सफर करना, टाइम थोड़ा पैंडा मेरा लंबा है। ते जदों हजरत बिन्यामीन आए ना मिस्र ने अंदर, अल्लाह करीम ने वही फरमाई मेरे सोनिया महबूबा वीर आ रहे आई, ते बड़े चिर दा बछड़िया ते विछड़िया ही, अपने वीर नू कमरे च लै जाई ते जरा चेहरे तू कुंड ला के अपने वीर नू अपने चेहरे दा दीदार कराई। हजरत यूसुफ जनाबे बिन्यामीन नू कमरे च लै गए, अपने चेहरे तू कुंड ला के विखाया ना, ते भाई दी अखां चों आंसुआं दा सैलाब शुरू हो गया। भाई रोंदा जावे ते यूसुफ नू तकदा जाए, ते रो के आखदा वीरा हुण मैं इन्हां जालमां नाल मुड़ना कोनिया ग्रां, मैं तेरे कोल रहसा। आपने फरमाया मेरे कोल ते कोई कानून ही कोई नहीं, तेनू मैं अपने कोल रख लवां। हजरत बिन्यामीन आखदे ने वीरा कानून भी तेरा है, हकूमत भी तेरी है, ते कुर्सी भी तेरी है, तू जान ते कानून जाने। मैं अपनी दिल की गल दस दी है, उन्हां नाल मैं कोनिया जाना, मैं तेरे कोल रहना है। अल्लाह दे नबी ने थोड़ी देर अखां झुकाइयां, फरमाया चल फिर थोड़ी देर ठहर कोई हल कढ़ने आ। अल्लाह ने अपने नबी पाक दे ज़हन दे विच तरकीब पाई, उन्हां नू जदों गल्ला दे के बोरियां भरन लगे ना, ते जिहड़ा वड्डा टोपा सी ना टोपा, ए जिहड़े बुजुर्ग बैठे ने जानने टोपा के होना है, हुण ते जनाब चक्की च दिओ कणक ते पिसवा के घर लै आओ। ते हुण ते लोग देसी कणकां भी नहीं खांदे साडे बच्चे, हुण ते आणे ने ए गुच्छियां वाला आटा आवे ते खावीए। ते टोपा जिहड़े पुराने बुजुर्ग ने जानने, उस नाल गंदम दी पमाइश कीती जानी सी। आपने हजरत बिन्यामीन दी जिहड़ी बोरी सी ना उस विच सरकारी टोपा छुपा के अपरू लाईआं सीढ़ां, इन्हां नू आखिआ जाओ गल्ला ते जाओ घर। ये चार पांच दस कदम टुरे ना पिछू गोदाम दे संतरियां ने आवाज लाई, ओ छो नौजवानों खल जाओ। वो खलो गए, उन्हें आख्या क्यों होया, उन्हें आख्या चंगे टकरे हो, एक ते बादशाह तुहानू गल्ला फ्रीज दिता है ते दूआ टोपा भी चोरी कर लिया ने। उन्हें आख्या तौबा तौबा तौबा, असा चोर ना, असी तुहानू चोर नजर आ रहे हैं। जिहड़ा सरदार सी ना उन्हें संतरियां दा, उन्हें आख्या चोर ने ते तलाशियां दिओ। उन्हें आख्या जी ए बोरियां पईआं ने लो तलाशियां। पहली बोरी फरोली टोपा कोनी, दूई फरोली कोनी, त्री फरोली कोई नहीं, हत्ता के दस दियां दस बोरियां उन्हें फरोल लईआं, टोपा ना मिलिया। जिहड़े संतरी सन ना वो एक दूए नूं आखण लगे यार ये साडे चोर है ही नहीं, भुल गए हां, ते इह जिहड़ा यारवीं बोरी है जागते नहीं बोरी है बच्चा है, ये साडे चोर नहीं, जाण दिओ इन्हां नूं। जिहड़े वड्डे भरा सन ना उन्हें आख्या साडियां बोरियां फरोलियां ने, तो इस दी बोरी पर छोड़ दे, ना ना इदी भी फरोलो, ये ना हो अबेरा नू चैड़ा होके आखदा रहे भाई सारिया की तलाशी होई है, तो मैं तो बड़ा नेक पाक हाँ, मेरी बोरी नू अगले हाथ भी नहीं लाया, इसने भी फरोलो बोरी। उन्हें बोरी फरोली तो अत्थर आ लियो टोपा विचू, आहा पता नहीं कितने बैठे हो, जड़ा बंदा जुबान घर रख के आया वह ना बोले, जड़ा लै आया वह तो बोले ना यार। बोरी चू टोपा निकल आया। मिस्र का कानून था जड़ा चोर वो बादशाह दा एक साल वास्ते मुलाजिम। हजरत यूसुफ ने कानून की रोशनी अपने वीर नू अपने कोल रख लिया, चूंकि तरकीब सोची ना रखण दी भई होर मैं किवें रखा, कानून तो है नहीं, रख लिया। ये आए सन यारह मुड़े दस, उत्थे अल्लाह ने नबी नाल हजरत याकूब नाल इन्हां दीआं जिहड़ियां गल्लां होईआं ना अल्लाह नू एडियां चंगीआं लगीआं कि कुरान बना के हुजूर दे सीने ते उतार छोड़ी। अगर तुहाडा ज़ौक है ते कुरान दी आयत सुना दें तो, लेकिन सुभान अल्लाह बोलोगे ते तां हाँ।
अल्लाह करीम फरमांदा है जदों आए दस आए यारां ते मुड़े दस हजरत याकूब ने अपना पुत्र बिन्यामीन न वेख्या ते फरमाया मेरा बिन्यामीन कित्थे जे अगे यूसुफ गुम कर आए हो हुण बिन्यामीन कित्थे रख के आ गए हो अल्लाह करीम फरमांदा इरजिउ इला अबीकुम फकूलू या अबाना इन अबनका सरक बाबा तेरा पुत्र चोरी करने नपया गया है वमा शहीदना इल्ला बिमा अलिमना ते सानू होर गल पता कोई नहीं सानू ओही गल पता है जड़ी संतरिया ने नसी है वमा कुन्ना लिल गैब हाफिज़ीन अल्लाह जड़ा बंदा तेरे कलाम ते बोले मेरी दुआ है उन्हों मदीना पाक दियां हाजरिया नसीब फरमाओ ओए बदनसीब बंदे जड़े कुरान सुन के चुप हो जावन उन्हां दी दाद नहीं चाहिदी मुहब्बत वाले सुभान अल्लाह बोलो वमा शहीदना इल्ला बिमा अलिमना वमा कुन्ना लिल गैबी हाफिजी सानू ओही गल पता है जड़ी संतरियां ने दसी है मौके ते गवासी नहीं आ ओए कुरान दसदा है जड़ा मौके ते ना होए ओ भी गैब आओ तुहानू अल्लाह दे कुरान दा एक होर जुमला सुनावा बादशाह नू ख्वाब आया दरबारियां नू बुला के कहंदा है मैनू ख्वाब आया जे ताबीर दसो ये सारे चले ते बलले इन्हां के असी के जानिए तेरे ख्वाबां दियां ताबीरां के ने ओए मेरे अत्थर दे वीरो अंजमन नौजवाना ने इस्लाम दे दोस्तो मैं तुहाडे ते बड़ा खुश पिया होना तुसा नबीए पाक दे नां ते बजम सजाई है ते बड़े बड़े अजीम ते नामवर मेहमाना नू बुलाया है हा हा एक दरबारी बड़ा सियाणा ओ कहंदा बादशाह सलामत अगर मैनू इजाजत होवे ते मैं ख्वाब दी ताबीर पुछ के आवां उन्हें आख्या कित्थों पुछ के आएगा ओ दरबारी कहंदा मैं जेल जाके ते तेनू ख्वाब दी ताबीर सुनावांगा बादशाह कहंदा मैनू ते अम चाहिदे ने चाहे अक्का नालों मिलन जा जेल ते ख्वाब दी ताबीर पुछ के आओ ओ मेरे वीरो ए दरबारी जेल विच आया इन्हें आके हजरत यूसुफ नू बादशाह दा ख्वाब सुनाया ते अल्लाह दे नबी ने चुटकी मार के ख्वाबां दियां ताबीरां बयान फरमाईया ते उन्हें आके यूं ही बादशाह नू ताबीर सुनाई ना ते बादशाह हैरान होके कहंदा एडा लायक बंदा जेल विच मैनू पता ही नहीं एलो रिहाई दा आर्डर उन्हों कढ के लै आओ ते जदों रिहाई दी रोबकार जेल सुपरिटेंडेंट दे हथ दे अंदर आई ते ओ हजरत यूसुफ दी बैरक वल चल पिया ते ताला खोल के कहंदा सुनिया आ जाना आए हाय सोनिया मन मोनिया आ जाना ए तक तेरी रिहाई दा आर्डर बादशाह ने भेजा ते अल्लाह दे नबी जेल दी बैरक विच बैठ के फरमांदे ने मैं किसे गल नाल बाहर आवांगा एवें नहीं आवांगा ते सुपरिटेंडेंट कहंदा कैदी ते रिहाइयां दियां दुआवां मंगदे ने तू ओपरा कैदी है रिहाई दा आर्डर मेरे हाथ विच ते तू बाहर नहीं पियाना है ओ तेरी शर्त के वे तू केड़ी शर्त ते बाहर आएगा अल्लाह दे नबी दे लब खुले जुबान हिली ओए अत्थर वाले ओ कुरान दे जुमलियां दा मुल पायो आप फरमांदे ने मा बालुन निस्वतिल्लाती हाय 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 कत्तअना अयदीहुन्न इन रब्बी बिकैदिहिन्न अली कुड़ियां नू जा के पुछो जिन्हां मेरे ते कूड़ा इल्जाम लाया है ते मैं जेल विच कई साल हो गए पिया सड़ना उन्हां कोल जा के पुछो ते नखेड़ा करो सच्चा कौन है ते कूड़ा कौन है बादशाह ने कुड़ियां नू मलाया उन्हां नू कहंदा मैनू दाल विच काला काला पिया नजर आंदा है अज मैनू दसो ना कूड़ा कौन है ते सच्चा कौन है ते कुड़ियां ने वेख्या के बादशाह दियां
बदल गई कहदियां हाशलिल्लाह बादशाह अगर सच्ची गल पुछे ना ओ सच्चाई असी कूड़ियां हूँ बादशाह ने अपनी जनानी बुलाया तो जुलैखा बुला के कहना है तेरिया सहेलियां अपना जुर्म मन गई ने तेरी दाल हूँ कोई नहीं गलनी दस ना सच्चा कौन ते कूड़ा कौन। जुलैखा ने वेख्या रौला पै गया है मैं नहीं अल्लाह का कुरान पिया कहना है। जुलैखा बोली आदि अल्लाह हस हस الحق انا راودته عن نفسي وانه لمن الصادقين। सच्ची गल ए ओ इलाका है जिथे बड़े बड़े लोग कुरान पाक दे हाफिज पैदा होए। मैं अपील पिया करना कुरान दे जुमलियां ते बोलना है किधरे कुरान कयामत वाले दिन मेरा ते तुहाडा गिला ना कर देवे कि सुल्तान बाऊ दे कलाम ते बोलदे सन मियां साहब दे ते कलाम ते बोलदे सन लेकिन जदों मैं पढ़िया जांदा सा ते फिर इन्हां दीआं जुबानां नूं ताले लग जांदे सन। ओए वास्ता पिया देंदा जे कयामत वाले दिन कुरान किधरे मेरा तेरा गिला ना कर देवे। हुण बादशाह ने जदों वेख्या कि नखेड़ा हो गया है सच्चे उधर चले गए ते झूठे उधर चले गए। हुण हजरत यूसुफ ने बादशाह नु मुखातब करके फरमाया ए न समझे मैं तेनू ब्लैकमेल करन वास्ते ये सारा काम कीता है। नहीं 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 कुरान दा जुमला हजरत यूसुफ ने बादशाह नु वेख के फरमाया सालिका लियालमा अन्नी लम अखुनह बिल गैबी व अन्नल्लाह ला यहदी कैदल खाइनी। मजा आ रहा है या इमरान खान की तरह मैं भी यू टर्न ले लव। हां वजीर आजम ले सकता है मैं ना ले सकता। बोलो सुभान अल्लाह उची आवाज। जालिका लियालमा हजरत यूसुफ ने बादशाह नु वेख के फरमाया ए ना समझे मैं सारा कम तां कीता होए कि तेरे कंड पिछे मैं तेरी अमानत विच डाका नहीं मारिया ते तेरी अमानत विच खयानत नहीं कीती। हुण मैं तुहाडे कोलों जरा सबक सुनना चाहना। पहला गैब मैं कुरान चू पढ़िया है ये अब्दुल्ला वारसी का कलाम नहीं अल्लाह का कलाम है। पहला गैब मौके का गवाह न होना उन्हों कुरान ने गैब आख्या है ते दूआ गैब कुरान ने आख्या जरा कंड पिछे आवे मेरी कंड पिछे केवे मैं ना जानदा। अजीजम बिलाल की कंड पिछे केवे ए नहीं जानते थोड़ी कंड पिछे केवे तुसी नहीं जानते हो। कुरान ने दसिया जरा कंड पिछे होवे वह भी गैब। आओ तुहानू अल्लाह का कुरान दा त्रीआ जुमला सुना वा। अल्लाह फरमांदा आलिमुल गैब व शहादति व हुवल अलीमुल खबीर। क्या बात है तकरीर करना भी फन है सुनना भी फन है। मैं तुहाडे ते राजी जा रहा अथर वाले हो तुसा टाइम ते थोड़ा जिहा मैनू लेट दिता है लेकिन सबक मैनू याद सी जिहड़ा पिया सुनाना वा। अल्लाह फरमांदा मैं अंदर दियां गल्लां भी जानना वा ते बाहर दियां गल्लां भी जानना वा। लिहाजा त्रीआ गैब मखफी गल दा होना पोशीदा गल दा होना छुपी हुई गल दा होना। हुण आओ मैं तुहानू चौथा गैब अल्लाह दे कुरान चो सुनावा। सूरत दा नां कहफ पारा पंद्रवा है। अल्लाह फरमांदा सयकूलून ओहो सलासत रबहुम कल्बहुम व यकूलून खमसतुन सादिसुहुम कल्बहुम व यकूलून सबअतुन वसामिनुहुम कल्बहुम कुर रब्बी
اعلم بعدتهم ما يعلمهم الا قليل فلا تمار فيهم الا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم احدا. अल्लाह फरमांदा है कुछ बंदे आखनगे त्रै वली ते चौथा कुत्ता, कुछ आखनगे चार वली पंजवां कुत्ता, कुछ आखनगे पंज अल्लाह दे वली ते छेवां कुत्ता, ते कुछ आखनगे नहीं नहीं छे वली ते सतवां कुत्ता, कुछ सत वलियां बनावनगे ते अठवां कुत्ता बनावनगे। अल्लाह फरमांदा सोणिया मनमोणिया ए एवें गैब विच पे हाथ मारदे नहीं, अल्लाह जानदा है कितने वली ते कितवां गै कितवां कुत्ता। ओए कुरान पिया दसदा है कि तादाद दा मालूम ना होना भी गैब। हुण जरा मैं तुहाडी डायरी चेक करना चाहना, मैनू पता है तुहानू मेरी तकरीर याद पई आउंदी है, मैं मेरा ये एजाज है मैं तकरीर समझा के जाना ते दिमाग विच बिठा के जाना। इन समझो मैं तुहाडी कापी पिया चेक करना, मैनू जरा अपना होमवर्क चेक कराओ। पहला गैब मौके का गवाह ना होना, दूआ गैब कण पिछे होना, त्रीआ गैब मख्फी गल दा होना, चौथा गैब तादाद दा मालूम ना होना। आओ जरा तुसी एथे ही बैठे हो ते मैं तुहानू पंजवां गैब सुना दे। अल्लाह करीम फरमांदा ज़ालिका मिन अंबाइल गैब नूहीही इलैक। ऐ सोणिया जिहड़ा कुरान है ना ये गैब दियां खबरां ने, ये असी तेरे वल वही फरमाने आ। मैं तुहानू पंज गैब कुरान चो सुनाए, हुण आखरी ते छेवां गैब सुना के थोड़ी देर वास्ते तुहानू मैं मदीने लै जाणा है। हुण अगे तुहाडा ज़ौक है तुसी कितनी देर मेरे नाल सफ़र कर सकदे हो। अगर तुसा सफ़र कर लिया ते मैं भी तुहाडे नाल, चाहे दो घंटे लग जावन या डेढ़ घंटा, मैनू अपने वक्त की परवाह नहीं। मैनू इस गल का ख्याल है कि मैं अपने भाइयों को कोई मवाद दे के जावा। मैं पीर करम शाह अल अजहरी की बनाई हुई मस्जिद के अंदर आया, उन्होंने बुनियाद रखी हुई मस्जिद के अंदर आया। वो मस्जिद बन रही है, मेहराब बन गया ते दीवारां लग गई नाले लंटर नहीं पिया, ते मस्जिद बनाने वाला कोई पिंड का तनखान का ठेकेदार नहीं, अल्लाह का नबी हजरत सुलेमान। कौन है? ओए होए हजरत सुलेमान है। ते मिस्त्री ते मजदूर पता ही कौन हैं? जिन्नात अन जिन्नात। कुछ जनु आखे है करणिया ले लो इट्टा लाओ, ते कुछ जनु आखे है बाटे ले लो ते गारे चाओ। कुछ मिस्त्री ने कुछ मजदूर ने। हुण मैं मस्जिद भी दसन लगा केड़ी मस्जिद है। ओए खुदा दी कसम है इस मस्जिद के अंदर आया मेरा दिल राजी होया। पिंड दा तनखान जाओ बड़िया मस्जिदां, ओए पिंडी जाओ बड़िया बड़िया मस्जिदां। हुण मैं उस मस्जिद दा नाम दसन लगा जिन्हों हजरत सुलेमान पे बनवाने। बनाण वाला अल्लाह दा नबी सुलेमान है, ते बनाण वाले जिन्नात ने, ते जिहड़ी मस्जिद है ओ ओए ओए जिस दे अंदर मेरे नबी ने 1,24,000 नबिया नु नमाज पढ़ाई। बैतुल मकदस मस्जिद बन रही है, दीवारां लग गई, मेहराब भी बन गया, लंटर आले कोनी पिया। हजरत सुलेमान अपने हुजरे च बैठे रहिंदे ने, दिहाड़ विच एक वारी या दो वारी मसीती आके ना मिस्त्रियां ना कम चेक करने ने भी लेवल शेवल ठीक रख रहे हैं या नहीं, इट्टां शिट्टां ठीक ला रहे हैं या नहीं। फिर थोड़ी देर कम चेक करके अपने हुजरे वाल चले जाते हैं। अल्लाह दा नबी अज घरों चले आ, आके जू ही मेहराब के अंदर खड़े होए थे मिस्त्रिया नू कम करने वेख्या, ते अचानक रोशनदान खुलिया ते अंदर ओ आ गया जेड़ा ना आवे ते नहीं आंदा, आ जावे ते खाली नहीं आंदा। आपने फरमाया कौन है? आदा मैं ओ ही हां जेड़ा बच्चियां नू यतीम करके टुर जाना, कुड़ियां दे सुहाग लै जाना, मैं कसे किसे दे रोण वाले दी परवाह नहीं कीती। आपनू कहंदा मैं मलकुल मौत हां। आपने फरमाया ते क्यों आया है? आदा तुहानू पता नहीं असी क्यों आंदे हां?
इतने मिनट रह गए जे, इतने सेकंड रह गए जे, जो करना ने कर लवो। अगर तुसा नवी मनिया ना असी तुहाडी जान जोरी कढ लवांगे। अल्लाह दे नबी ने इजराइल नूं फरमाया अपनी अक्खां नाल तक लै मैं अल्लाह दा घर पिया बनाना, अपना बंगला ते कोठी पीना पिया पिया बनांदा, अल्लाह दा घर पिया बनाना। और जिहड़े बंदे कम करन वाले ने ए जिन ने इंसान नहीं ने, ए ऐसी लुतरी कौम है। अगर इन्हां नूं पता लग गया कि अल्लाह दा नबी टुर गया है, इन्हां अगलियां इट्टां भी पटके लै जाणियां। लिहाजा मैनूं इतनी मोहलत दे ना, मैं लंटर पा लवां। हाय हाय हाय, इतनी टाइम मैनू मोहलत देना कि मैं लंटर पा लवां। मलकुल मौत आदा है जनाब, सारियां गल्लां बजाने, लेकिन असी ना आवीए ते नहीं आने आ, ते आ जावीए ते खाली नहीं जाने आ। ये गल्लां हुण खत्म हो गई, जे हुण जो करना जे कर लवो, मैं तुहाडी जान कढ लैणी है। अल्लाह दे नबी हजरत सुलेमान ने वेख्या कि जना अड़ गया, मेरी जान कडू ही कडू है। अल्लाह दे नबी ने फरमाया जरा ठहर जा, मेरे जहन दे अंदर एक तरकीब आई है, मैनू वह तरकीब कर लैण दे, फिर मेरी जान कढ लवी। आपने अपना असा मुबारक तवज्जो चाहना अपने बाइया की, फिक्रा इस कन छुपा के कढ़ना नहीं, इत्थे लिखना है। तुसी जिस मुहब्बत नाल मैनू वेख रहे हो, मैनू यकीन हो रहा तुसी मेरी गल दिल दियां तख्तियां ते लिख के लैके जा रहे हो। असी ऐडा खर्चा जे करिए ते मौलवी दौड़े सुना के चले जावन ते गल्लां ढुकदियां ते नहीं ना। कोई चीज ते सुन के जाओ मेरे वीरो, अपने दामन दे अंदर फुल लैके जाओ। आपने अपना असा मुबारक थोड़ी थले रखिया और एक कोनी मेहराब की सज्जी दीवार नाल लाई, दुई कोनी मेहराब की खब्बी नाल लाई, और अपने आप नूं इस तरह संभाल के खड़े हो गए। मैनू गौर नाल वेखो, बिला तशबीह हो मिसाल, थोड़ी थले असा है और कोनिया दीवारा दे नाल लटकिया हुई हैं ते दीवारा नाल जपिया हुई हैं, और आप इन करके खड़े हो गए ते इजराइल नूं फरमाया आ जा ते कढ लै, आ जाते उन्हें कर ली जा। ते जड़ा वड्डा सी ना जिन जड़ा सरदार सी, ओ रोजाना तक के मेराब विच हिं कर के भाई अगे ते हुजरे विच रहंदा सी ते हुण पक्का ही डेरा ला लिया। एक कोई ना चेला जे ना ओ आखे जने बोलदा शोलदा कोई नहीं पिया, अगे तो को बोलदा शोलदा भी है सी भाई लेवल इन करो, इट इधरू कट्टो, इन करो, हुण बिल्कुल। ते जो सरदार है ना वड्डा, वह आता ता नहीं पिया बोलना सोना के सारिया हरकतों गौर नाल पिया नोट करता, इको वारी बोलेगा ना पसली छोड़ेगा ते ना हड्डी छोड़ेगा, बंदे दे पुत्र दी तरह कम करते रहो। ओ मैं नहीं, अल्लाह दा कुरान पिया कहंदा एक हफ्ता नहीं, दो हफ्ते नहीं, तीन महीने नहीं, एक साल गुजर गया, एक साल गुजर गया, लंटर पै गया, तारा पै गई, मार्बल ते टाइलां लग गई, पखे भी लग गए, हा हा। ते हुण अल्लाह दे नबी नूं अल्लाह करीम ने वेख्या कि मस्जिद अक्सा बन गई है, ते दीमक नूं फरमाया तू मेरे नबी वल नहीं आना, आहिस्ता आहिस्ता सोटी वल आना। दीमक आई ते उन्हें उस लकड़ी नूं थलियों चटना शुरू कर दिता, ते लकड़ी पोली होके गिरी ना, ते अल्लाह दे नबी जमीन ते तशरीफ लैके आए, ते जदों जिन्ना ने वेख्या ना ते उन्हां सिर ते हथ रख लै, उन्हां के मारे गया है ते टुर गया सी, ते साल हो गए ने असी अजाब विच फसे वे आ। ओए कैडे जालिमन बणांदे मस्जिद पे ने और उन्हों अजाब नाल पे तशबीह देने। कुरान ने उन्हां दे जुमलियां नूं नकल फरमाया, अल्लाह फरमांदा फलम्मा कदईना अलैहिल मौत मा दल्लहुम अला मौती इल्ला दाब्बतुल अर्दी ताकुलु मिन सअता فلما خر تبينت الجن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين।
ਤੇ ਦੱਸ ਦਿਓ। ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਮਾਰੋ, ਮਾਰੇ ਗਏ ਨੇ, ਇਹ ਟੁਰ ਗਿਆ ਸੀ। ਪਤਾ ਹੋਵੇ ਯਾਰ ਅਜ਼ਾਬ ਵਿੱਚ ਨਾ ਫਸੇ ਰਵੀ ਯਾਰ, ਬਸ ਗੱਲ ਮੁੱਕ ਗਈ ਹੈ ਯਾਰ, ਤੁਹਾਡਾ ਭਾਰ ਲੈ ਗਿਆ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਥੋੜ੍ਹੀ ਦੇਰ ਵਾਸਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਦੀਨੇ ਖੜਨਾ ਹੈ, ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਕਲੇਜੇ ਠਰਨਗੇ ਮੇਰਿਆਂ ਵੀਰਾਂ ਦੇ। ਸਬਕ ਸੁਣਾ ਦਿਓ ਜ਼ਰਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਅਬਦੁੱਲਾ ਮਦਰ ਵਾਰਸੀ ਨੂੰ। ਪਹਿਲਾ ਗਾਇਬ, ਮੌਕੇ ਦਾ ਗਵਾਹ, ਕੰਡ ਪਿੱਛੇ ਆਉਣਾ, ਛੁਪੀ ਹੋਈ ਗੱਲ ਦਾ ਹੋਣਾ, ਕੁਰਾਨ ਤਾਦਾਦ ਦਾ ਮਾਲੂਮ ਨਾ ਹੋਣਾ, ਛੇਵਾਂ ਗਾਇਬ ਇਹ ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਪੜਿਆ, ਮੌਤ ਦਾ ਇਲਮ ਨਾ ਆਉਣਾ। ਮੈਂ ਛੇ ਗੈਬ ਆਪਣੇ ਕੋਲੋਂ ਨਹੀਂ ਪੜੇ, ਅੱਲਾ ਦੇ ਕੁਰਾਨ ਚ ਬਣੇ, ਹਾਫਜ਼ਾਂ ਕੋਲੋਂ ਜਾ ਕੇ ਤਸੱਲੀ ਲੈ ਲਵੇ। ਉਹ ਹੁਣ ਆਓ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਦੀਨੇ ਲੈ ਜਾਵਾਂ। ਉਹ ਮੁੱਲਾ ਮੁੱਲਾ ਜਿਹੜਾ ਮਿੰਬਰ ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਪਿਆ ਕਹਿੰਦਾ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੂੰ ਐਬ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਆ ਨਾ ਜਣਿਆ ਤੈਨੂੰ ਦੱਸਾਂ, ਇਹ ਛੇ ਗੈਬ ਅੱਲਾ ਨੇ ਕੁਰਾਨ ਵਿੱਚ ਬਿਆਨ ਕੀਤੇ। ਆਇਆ ਇਹ ਛੇਵੇਂ, ਛੇ ਦੇ ਛੇ ਨੰਬਰ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੂੰ ਆਉਂਦੇ ਸਨ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਸਨ ਆਉਂਦੇ, ਹੁਣ ਤੁਹਾਡੀ ਮਰਜ਼ੀ ਅਤੇ ਜ਼ੋਕ ਹੈ। ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਟਾਈਮ ਦਾ ਵੀ ਖਿਆਲ ਰੱਖਣਾ ਅਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਵਕਤ ਦਾ ਵੀ ਲਿਹਾਜ਼ ਰੱਖਣਾ। ਦੋ ਪੜਾਂ, ਤਰੇ ਪੜਾਂ, ਰਾਜ਼ੀ ਰਵਿਓ ਮੇਰੇ ਅਤੇ ਨਾਰਾਜ਼ ਨਾ ਹੋਵਿਓ ਮੇਰੇ ਵੀਰੋ ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਦੋਸਤੋ। ਪਹਿਲਾ ਗੈਬ, ਮੌਕੇ ਦਾ ਗਵਾਹ, ਉਮੈਰ ਬਿਨ ਵਹਬ, ਇਹ ਵੋ ਕਾਫਿਰ ਹੈ ਜੋ ਬਦਰ ਕੇ ਮੈਦਾਨ ਮੇ ਆਪਣੇ ਦੋ ਬੇਟੋ ਕੇ ਹਮਰਾ ਹਜ਼ੂਰ ਸੇ ਲੜਨੇ ਕੇ ਲੀਏ ਆਇਆ। ਸਹਾਬਾ ਨੇ ਜਦੋਂ ਲਾਈ ਨਾ ਫੈਂਟੀ, ਫੈਂਟੀਆਂ ਲੱਗੀਆਂ ਨਾ, ਦਰਬ ਯਦਰਬ ਦਰਬਨ ਫਉ ਅਦਾਰਬਨ ਵਦਰਬ ਯਦਰਬ ਦਰਬਨ ਫਦਾਕ ਮਦਰੂਬਨ, ਇਹਨਾਂ ਫਿਰ ਲਾਈਆਂ ਦੌੜਾਂ ਸਾਰਿਆਂ, ਇਹ ਨੱਸੇ ਨਾ। ਅਤੇ ਸਾਹਬਾ ਆਖਿਆ ਨੱਪੋ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ, ਪਿਓ ਨੂੰ ਵੀ ਨੱਪੋ ਅਤੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਨੱਪੋ। ਅਤੇ ਪਿਓ ਨੱਸ ਗਿਆ, ਇਹ ਪਜਾਕੜੀ ਇਸਦੀ ਜ਼ਰਾ ਤੇਜ਼ ਸੀ, ਇਹ ਕਈ ਲੋਕ ਹੋਣੇ ਨਾ ਨੱਸਣ ਦੇ ਜ਼ਰਾ ਤੇਜ਼ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਅਤੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਨੂੰ ਸਾਹਬਾ ਨੇ ਨੱਪ ਕੇ ਨਾ ਡੱਕ ਛੋੜਿਆ ਜੇਲ੍ਹ ਵਿੱਚ। ਚੰਦ ਦਿਨਾਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹ ਮੱਕੇ ਚਲੇ ਗਏ, ਉੱਥੇ ਆਪਣੇ ਇੱਕ ਲੰਗੋਟੀਏ ਯਾਰ ਨਾਲ ਬਹਿ ਕੇ ਨਾ ਰਾਤ ਦੇ 2:30 ਵਜੇ ਗੱਲਾਂ ਪਿਆ ਕਰੇ ਮੱਕੇ ਤੋਂ ਕਈ ਮੀਲ ਦੂਰ। ਅਤੇ ਇੱਕ ਦੂਏ ਨੂੰ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦਿਆਂ ਕਰਦਿਆਂ ਨਾ ਇਸਦਾ ਇੱਕ ਲੰਗੋਟੀਆ ਯਾਰ ਸੀ, ਉਸਦਾ ਨਾਂ ਹੈ ਸਫਵਾਨ ਬਿਨ ਉਮਈਆ। ਅਚਾਨਕ ਨਾ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦਿਆਂ ਕਰਦਿਆਂ ਸਫਵਾਨ ਬਿਨ ਉਮਈਆ ਨੇ ਠੰਡਾ ਜਿਹਾ ਸਾਹ ਭਰਿਆ, ਠੰਡੀ ਜਿਹੀ ਆਹ ਭਰੀ। ਉਮੈਰ ਆਹਣਾ ਕਹਿ ਹੋਏ ਆਈ ਠੰਡੇ ਸਾਹ ਪਿਆ ਭਰਨਾ। ਉਸਦਾ ਕਿਹਾ ਸਾਡੀ ਵੀ ਕੋਈ ਹਾਲ ਹੈ ਯਾਰ, ਪਾਣੀ ਡੁੱਬ ਕੇ ਮਰ ਜਾਈਏ ਬਈ, 1000 ਬੰਦੇ 313 ਕੋਲ ਫੈਂਟੀ ਖਾ ਕੇ ਘਰ ਆ ਰਹੇ ਹਨ, ਤੇ ਫੈਂਟੀਆਂ ਵੀ ਉਹ ਲੱਗੀਆਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਦੁਨੀਆਂ ਤੱਕੀਆਂ। ਉਸ ਆਖਿਆ ਤੇਰੇ ਤੇ ਚੱਲ ਕੋਈ ਮਰੇ ਹੀ ਹੋ ਸਨ, ਮੇਰੇ ਦੋ ਪੁੱਤਰ ਉਹਨਾਂ ਪਕੜ ਕੇ ਜੇਲੇ ਡਕੇ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਹੜੇ ਹਾਲ ਵਿੱਚ ਹਨ, ਮਾਂ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਮਰ ਗਈ ਏ, ਭੈਣਾਂ ਦਾ ਬੁਰਾ ਹਾਲ ਏ। ਅਗਰ ਦੋ ਗੱਲਾਂ ਦਾ ਮੈਨੂੰ ਡਰ ਨਾ ਹੋਵੇ ਹਾਰਨਾ, ਮੈਂ ਅੱਜ ਹੀ ਜਾਵਾਂ ਹਾਰ ਤਲਵਾਰ ਲੈ ਕੇ, ਅੱਲਾ ਯਾਜ਼ ਬਿੱਲਾ ਨੌਜ਼ ਬਿੱਲਾ, ਮੈਂ ਮੁਹੰਮਦ ਦਾ ਸਰ ਕਲਮ ਕਰਕੇ ਆਵਾਂ। ਸਫਵਾਨ ਬਿਨ ਉਮਈਆ ਆਦਾ, ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਦਾ ਡਰ ਹੀ ਕਿੰਨੇ ਪਿਆ ਜਾਂਦਾ। ਇੱਧਰ ਤਾਂ ਕੁਦਰਾ ਅੱਗੋਂ ਉਮੈਰ ਬਿਨ ਵਾਬ ਆਦਾ, ਦੋ ਗੱਲਾਂ ਦਾ ਡਰ ਏ, ਮੇਰੇ ਬੱਚੇ ਵੀ ਨਿੱਕੇ ਨਿੱਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਡਰ ਏ, ਬਈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੀ ਬਣੇਗਾ, ਮੈਂ ਟੁਰ ਗਿਆ ਤੇ। ਦੂਆ ਮੇਰੇ 'ਤੇ ਕਰਜ਼ਾ ਪੜਾ, ਹਰ ਤ੍ਰੀਏ ਬੰਦੇ ਕੋਲੋਂ ਮੈਂ ਪੈਸੇ ਲੈ ਵੇ, ਇਹ ਦੋ ਗੱਲਾਂ ਦਾ ਡਰ ਏ, ਤਾਂ ਮੈਂ ਨਾ ਪਿਆ ਜਾਂਦਾ। ਸਫਵਾਨ ਬਿਨ ਉਮਈਆ ਖਲੋ ਗਿਆ, ਖਲੋ ਕੇ ਆਦਾ ਜਣਾ ਬਣ, ਮਰਦਾਂ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਕਰ, ਕੁੜੀਆਂ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਨਾ ਕਰੀ, ਤੇਰੇ ਪੈਸੇ ਜਾਣਨ ਕਰਦਾ ਜਾਣੇ ਮੈਂ ਜਾਣਾ, ਔਰ ਤੇਰਾ ਬੱਚੇ ਜਾਣਨ ਮੈਂ ਜਾਣਾ, ਇਹ ਲੈ ਪੈਸੇ ਤਲਵਾਰ ਖਰੀਦ ਤੇ ਜਾ ਖਾਲੀ ਨਾ ਆਵੀਂ। ਹਾਏ ਹਾਏ ਹਾਏ, ਸਰ ਕਲਮ ਕਰਕੇ ਆਵੀਂ। ਉਮੈਰ ਕਹਿੰਦਾ ਤੱਕੀਓ ਤੱਕੀ ਯਾਰਾ, ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਨਾ ਪਿਆ ਸੁਣਨਾ ਹੋਵੇ। ਸਫਵਾਨ ਕਹਿੰਦਾ ਤੱਕ ਲੈ ਨਾ, ਰਾਤ 2:30 ਵਜੇ ਦਾ ਟਾਈਮ ਹੈ, ਜਾਂ ਮੈਂ ਹਾਂ ਜਾਂ ਤੂੰ ਹੈ, ਤ੍ਰੀਆ ਬੰਦਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਉਹਨੇ ਪੈਸੇ ਲੈ ਲਏ, ਬਾਜ਼ਾਰ ਵਿੱਚ ਆਇਆ, ਤਲਵਾਰ ਖਰੀਦੀ, ਉਹਨੂੰ ਜ਼ਹਿਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਡਬੋਇਆ ਅਤੇ ਬੁੱਕਲ ਮਾਰ ਲਈ, ਅਤੇ ਬਗਲ ਥੱਲੇ ਖੰਜਰ ਛੁਪਾਇਆ, ਅਤੇ ਮੱਕੇ ਤੋਂ ਚੱਲਿਆ ਅਤੇ ਮਦੀਨੇ ਆਇਆ, ਅਤੇ ਅਸਰ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਪਈ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਮਸਜਿਦ ਨਬੀ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਛੁਪ ਕੇ ਖੜਾ ਹੋ ਗਿਆ ਕਿ ਸਰਕਾਰ ਬਾਹਰ ਆਵਣ ਅਤੇ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਪੂਰਾ ਇਰਾਦਾ ਪੂਰਾ ਕਰਾਂ। ਓਏ ਮੇਰੇ ਅੱਥਰ ਸ਼ਰੀਫ ਦੇ ਬਾਈਓ, ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਜ਼ਤਾਂ ਦੇਵੇਂ, ਜੁਮਲਿਆਂ ਦਾ ਮੁੱਲ ਪਾਇਓ। ਮੇਰੇ ਨਬੀ, ਤੁਹਾਡੇ ਨਬੀ ਪਹਿਲੇ ਮਸਜਿਦ 'ਚੋਂ ਬਾਹਰ ਨਹੀਂ ਆਏ, ਪਹਿਲੇ ਉਹ ਬਾਹਰ ਆਇਆ ਜਿਹਨੂੰ ਸ਼ੈਤਾਨ ਵੇਖੇ ਤੇ ਨਸ ਜਾਂਦਾ ਏ।
वो उमर जिसके आदा पेश दास कर उसकी शाने अदालत पेला मुस्तफा जाने रहमत पेला को सलाम शमय बज में हिदायत पेला को सलाम। ओए हजरत उमर बिन खत्ताब बार आए ते बुक्कल मारी होई ते खंजर छुपाया आया ते दरवाजे नाल चिमट के कलत है अल्लाह दे नबी दे नौकर ने जलाल वाली आवाज फरमाया उमर तू इत्थे के लैन आया है। उमर कहंदा है मैं एवें ही आया वा। हजरत उमर कहंदे ने दस क्यों आया है। आदा मेरे दो बच्चियों नु तुसा कैद कीता होया है मां रो रो के मर गई है भैण बुराल ते अज कितने दिन हो गए ने मैं रोटी नहीं खादी मैं अपने बच्चों नु छुड़ाण आया मेरे बच्चों नु छोड़ दो मिन्नत प्या मारना। हजरत उमर कहंदे ने उधरों मिन्नत प्या मारना है उधरों तलवार छुपाई होई इसनों क्यों लेके आए। ओ अगू पते की आदा है साड़ियां हजारां तलवारां बदर दे मैदान में केड़ा कुछ क्यामत गिरा लई है कि मेरे कले दी तलवार तुहानू कुछ आखेगी मैं एवें ही लेके आया। हजरत उमर मुस्करा के फरमांदे ने पुत्र लगना ना एवें लेके आया। एक हाथ रखिया इत्थे एक हाथ रखिया गर्दन ते चुटकी मार के आखिया चल सरकार आए हाय हाय। एक हाथ ऐथे वे एक हाथ ऐथे वे ओए बुक्कल ते जफ्फा उमर ने मारिया वे आवे ते केड़ा माई दा लाल है जड़ा उमर दा जफ्फा छुड़ा देवे। हा हा उनू नप्या होया है ते डरदियां डरदियां सरकार वल प्यावे ते अल्लाह दे नबी ने दस पंद कदमां दे फासले ते वे कहा के उमर लै के उमर नू प्यांदा है ते आपने अपनी नबुवत दी जलाल वाली आवाज फरमाया ओए उमर तेरे ते अल्लाह दियां मेहरबानी होवन इनू तलवार समेत आण दे ते इनू छोड़ दे। उमर कहंदे ने या रसूल अल्लाह मेरे मां बाप तुहाडे ते वारी जावन दुश्मन इस्लाम है हाथ दे अंदर खंजर है ते इरादा बुरा है मैं किवें छोड़ देआ। मेरे नबी ने जड़ा जुमला बोलिया मैं तेरा दिल मेरा दिल करदा मैं तेरे मत्थे ते लिखा अगर तू ना समझियो ते मैनू पिंडी तक जांदिया दुख रवेगा। आप नू हजरत उमर कहंदे ने अल्लाह नबी इरादा बुरा है दुश्मन इस्लाम है ते हाथ दे अंदर तलवार ते खंजर है मैं इनू किवें छोड़ दिया। मेरे नबी ने मुस्करा के फरमाया उदी तलवार वेखिया मेरिया नजरां दे तीर नहीं वेखे। तलवार वेखिया मेरिया नजरां दे तीर नहीं वेखे। नजर की जुलानियां ना पूछो नजर हकीकत में वो नजर है उठे तो बिजली पनाह मांगे गिरे तो खाना खराब कर दे छोड़ दे आड़ दे छोड़ दे आड़ दे नौकर के छोड़ देता जा ओ बैठे नहीं सोने आ गया इधर तक क्यों जरा गोड़े भान के ते मेरे नबी दे सामने बह गया बुक्कल मारी हुई ते जनाब बगल तले तलवार ते खंजर छुपाया आया। मेरे नबी ने अपनी नबुव्वत दी पुरजलाल आवाज फरमाया उमर क्यों आया है हथ बन के कहंदा पुत्र चुनाण आया मिन्नत पिया मरना मां दा बुरा हाल है ते भैणा रो रो के मर गईयां मेरे पुत्र रिहा कर दियो। मेरे आका करीम ने मुस्करा के फरमाया जिन्हां मिन्नत मारनियां होवन तलवारां ते लैके नहीं आ मिन्ता प्या मारना है उधरू तलवारां ते खंजर छुपाए होए नी इन्हां नू क्यों लैके आया है ते अगू कहंदा मैं एवें ही लैके आया एवें ही लैके आया। मेरे नबी ने फिर फरमाया दस क्यों लैके आया है आदा एवें ही लैके आया। त्री वारी फिर सरकार ने फरमाया दस क्यों लैके आया है आप नू कहंदा मैं एवें ही लैके आया वा ओए दाएं बाएं नहीं वेखना ए ही गल सुनन वाली अगर तू जाया कर दिती ना ते इस तू
बड़ी बदनसीबी कोई नहीं। ओए क्रिकेट दा शौकीन बंदा होवे 50 ओवर होने वनडे मैच दे अंदर ते इकबाल भी जाया नहीं होने नाल अगर बिजली चली जाए ना ओ कहंदा जल्दी जल्दी यूपीएस लाओ जल्दी जल्दी जनरेटर लाओ मैच जारी है। ओ क्रिकेट दा शौकीन इकबाल भी जाया न करे ते तू नबीए पाक दा जिक्र सुन आया बैठा है ते हुजूर दे जिक्र दियां गल्लां जाया कर देवे ते अथर दे आ मेरे अमीरा इस तू बड़ी केड़ी बदनसीमी है। सरकार ने त्रिवारी फरमाया क्यों लैके आया है अद एवें लैके आया मेरे नबी नू चला ला गया जुबान ते रब दा कमा ला गया। आपने फरमाया तू नहीं दसना ते मैं दसा ओहो तू नहीं दसना ते मैं दसा रात 2:30 बजे दे टाइम लंगोटिए सफवान बिन उमैया कोलू जदों तलवार वस्ती पैसे लैके जेब दे अंदर पिया पांदा से तुसां दोआं नाल त्रीआ मैं मुहम्मद भी पिया वेखदा सां तुसी ओ हाज़िरो नाज़िर मेरे वल वी निगाह करना। आवाज नाल आवाज मिला के शामिल हो जाए सारा मजमा तुसी ओ हाज़िरो नाज़िर मेरे वल वी निगाह करना मुसीबत विच जदों ही मैं पुकारा अल्लाह इस तरह दे में मुसीबत विच जदों भी मैं पुकाराया रसूल अल्लाह तुसी आए ते खिड़ पहिया बहराया रसूल अल्लाह दिलां दा चैन न पाया बे कराराया फरमाया मैं दसा पैसे जदों पे पाना से अंदर उस वक्त मैं भी नाल साना हाय हाय मौके का गवाह जो न हो कुरान ने उसे गैब कहा है और मैं तुहानू सही हदीस सुनाई है लिहाजा साबित हो गया कि मौके का गवाह न होना गैब है और हुजूर गैब जान लें हुजूर गैब जान देने दुआ गैब तुहानू सुनाया मैं इससे ते 3 घंटे और भी तकरीर कर सकना वा लेकिन मैं टाइम का भी ख्याल रखना है ना मैं जल्दी जल्दी थोड़ा भार लाना है और एक कंड पिछे होना भी गैब है मेरी कंड पिछे के वे तुसा ए स्क्रीन लाई हुई है मैनू नहीं पता पिछे के वे और तुहाड़ियां कंडा पिछे के वे तुसी नहीं जान दे हो आओ मैं तुहानू मदीने लै जावा किताब का नाम मुस्लिम जिल्द नंबर 2 मेरे आका एक गज़वे तो वापस आ रहे ने हजारों की तादाद के अंदर नौकर आप दे नाल हन उठ भी ने ते घोड़े भी ने एक जगह ते मेरे नबी दा बरे करम जोश ते आया ते नौकरां नूं फरमाया जिथे है उत्थे ही बह जाओ नौकर के ते नखरा के सारे सहाबा सरकार का हुक्म सुन के बह गए मेरे नबी ने उन्हां नाल गल्लां बातां शुरू कीतियां गल्लां करदियां करदियां जुमला जाया नहीं करना जोड़े हत्थां दी लाज मेरे नबी दियां नज़र उठियां ते उठां दे मुंह चू झग पई निकले सरकारे दो आलम ने मुस्कुरा के फरमाया ए उठ रेगिस्तान दा जहाज है ए अगर 3 दिन बगैर खादे पीते चलदा रवे ना ते इदे पेट दे अंदर अल्लाह ने पानी दा जखीरा रखिया है खाने दा जखीरा रखिया है ए बगैर भुखे प्यासे 3 दिन रेगिस्तान दे अंदर सफर कर सकदा है लेकिन अगर ओ खजाना भी मुक जाए ना ओ टैंकी भी खाली हो जाए ते फिर निशानी ए वे इदे मुंह झग निकलन लग पैनी है लिहाजा लगता है उठ बड़े प्यासे ने सहाबा ने हाथ बन ले अल्लाह दे नबी तस्से असी भी बड़े डाटे हाँ लेकिन फर्क ए वे तुहाडा चेहरा वेखने न भुख रहनी है न प्यास रहनी है चेहरा मुस्तफा असल कुरान है आशिकों की तिलावत पेला मुस्तफा
शमाए बजमे हेदा असी भी बड़े तस्या लेकिन थोड़ा दीदार करके ना भुख रही है ना प्यास। हुजूर ने मुस्करा के पूछया पानी चाहिए। सहाबा ने हाथ बल्ले सोनिया गरीब नवाज जिमें पानी मिल जाए तो बड़ी मेहरबानी। मेरे आका ने सामने वेख्या फरमाया ओ तको के वे अल्लाह दे नबी पहाड़ पिया नजर आंदा है बड़ा उच्चा। आपने फरमाया इस पहाड़ के परले किनारे एक हबशी काले रंग का गुलाम पानी लैके पिया जाता है। जल्दी चढ़ो पहाड़ के थले लवो तो उन्हों नप कहते मेरे को ले आओ। किसी सहाबी ने यह नहीं आख्या उत्तू ते तस्से नाल पे मरने आ पहाड़ ते भी चढ़ना चाहना है सोने आ पता नहीं परले पासे जाइए कोई मंदा होवे ना होवे पानी देना ही एथे ही दे दे। ओए अथर वाले ओ जुमलियां दा मुल पायो ओ वहाबी नहीं सन मेरे नबी दे सहाबी सन। पता सी साढ़े नाल कोई आम बंदा गल नहीं पिया करता मदीने दा ताजदार गल पिया करता। अल्लाह तुहानू बरकत देवे। दो सहाबी पहाड़ ते चढ़े इधर तक को जरा थले लथे अगे काले रंग दा हबशी गुलाम पानी दा मशकीजा भर के ते खरामा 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 पिया जांदा है। एक सहाबी ने जानवर दी लगाम नप लई दूए ने मशकीजे तू हाथ रख के चुटकी मार के फरमाया उधर नहीं इधर चल। उसा किया कुत्थे चुला उसा किया चल साढ़े आका पे बुलाने ने हदीसे पाक दे अंदर आंदा है पैरी पै गया वो आदा मैं यहूदी दा गुलाम अगर टाइम नाल ना गया ना ते मार मार के मेरी जान कट देवेगा मेरा रात न डको मैनू जान दो मेरा मालिक बड़ा डाडा है। सहाबा कहंदे ने गल बनी है जी वे अगर तू ना जाए तेरा आका नाराज होंदा है असी ना लै जाइए साडा दाता नाराज होंदा। मरता क्या ना करता ए तो ओ कल्ला चढ़िया पहाड़ दे थले लाया ए डरदिया डरदिया थले लता के पता नहीं मैनू किसी ने नप लिया मैं कह दोगे आओ। मेरे भाईओ अगे सहाबे किराम बैठे होए सरकारे दो आलम उन्हां दे दरमियान बैठे होए ओ चार पंज कदमां दे फासले ते आया उदियां नजरां मेरे नबी दे चेहरे ते पईयां ते जूं ही अखां नाल अखां टकराईयां ना ते उदियां अखां ताड़े लग गईयां नैन नशीले ते मस्त रसीले ते अख विच सोना कजल सुआ वे अख उगड़े ते इंज पिया जा पे जिमें मैं खाना खुल जा वे ओ बिजली डरजी मारी ए लश्क ना मारे मता बेअदबी हो जा ए ओ तहसील पीड़ी खान वाले ओ तौबा तौबा अड़ा हुसन महीदा जिदी झाल चली न जा वे फिर मिल के मेरे नाल वालो काबे वल मुमाया काबे वल मुमाया इक सोना तू लगने ते दूजा फेर भी तू मैया। आ गया हुजूर दे कोल दो कदमां दे फासले ओथे सरकार एथे ए गुलाम हुजूर नु वेखे हाय हाय सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नु अर्ज करदा सोणिया क्यों मैनू बुलाया ही हाय हाय बड़े अदब दिले जे दे अंदर मेरे हुजूर ने मुस्करा के फरमाया तेरे को ठंडा पानी जेवे मशकीजा जे भर के पिया खड़दा ता तेनू बुलाया। मुहद्दिसीन कहंदे ने ओ किसे टाइम उठां दीआं कतारां वल वेखे किसे टाइम घोड़ियां वल वेखे किसे टाइम सैकड़ियां सहाबा वल वेखे ते किसे टाइम छोटे जे पानी ने मशकीजे वल वेखे। हुजूर ने फरमाया मेरे अजीजा के पिया तकना है हथ बन के कहंदा सोणिया इतनी
मखलूक नू मेरा छोटा जिहा पानी दा मशकीजा कोई नहीं है पुराना, मेरा राह ना डक मैनू जान दे। मेरे आका ने मुस्करा के फरमाया एक बारी मशकीजे दी गंढ खोलना तेरा काम है, फिर पानी जाने हुसैन दा ना ना जाने, पानी जाने फातमा दा बाबा जाने, पानी जाने अबू बकर दा आका जाने। दो सहाबा नूं हुज़ूर ने फरमाया पानी दा प्याला प्याला लै आओ, खाली प्याला हुज़ूर दी बारगाह च आया। आपने अपना पंजा खोल के नतीजा मैं देन लगा, हुण तक मैं लस्सी देंदा रहा, हुण मक्खण दे पेड़े दा टाइम आया। हुण तुसां अगे पिछे वेख्या ते फिर तुसीं समझ आओ लस्सी के आउंदी है ते मक्खण दा पेड़ा के आउंदा है। हुज़ूर ने अपना पंजा खोल के प्याले दे नाल रख्या और उन्हूं माया आ जाना ते एक एक कतरा मिशकीजे दी गंढ खोल के मेरिया उंगलियां ते पांदा जाओ। ओ उत्थू उठिया ते हुजूर दी बारगाह जाया। सहाबा कहंदे ने खुदा दी कसम है उन्हों उठदियां ते वेख्या, चलदियां ते वेख्या, पहुंचदियां ते वेख्या, मिशकीजे दी गंढ खोलदियां ते वेख्या, पानी दा कतरा कतरा हुजूर दियां उंगलियां ते पांदा दे वेख्या। उस तो बाद साड़ियां चीकां निकल गईयां, सानू पता नहीं चलिया कि जहलम दरिया याद आ पानी ज्यादा या हुजूर दिया उंगलियां दा पानी। सारे सहाबा नू हुजूर ने फरमाया पानी जारी जे आओ पानी पियो। सारे सहाबा रज के ते पानी पी चुके। हुजूर ने फरमाया उठा नू ले आओ, उठा नू आंदा गया ते रज के परे हट गए। फरमाया घोड़िया नू ले आओ, इन्हां नू भी पिला दो। हुजूर ने सब नू रजा के पानी दा प्याला हाथ ते उठा लिया ते अपने लबां ते रख लिया। तेरी हर अदा पे है जान फिदा, तेरी हर अदा ने मजा दिया। मिलके बोलो तेरी हर अदा पे है जान फिदा, तेरी हर अदा ने मजा दिया। कोई तुझ से हुआ है ना होगा शाह, कोई तेरी मिसल नहीं खुदा की कसम। गल हाले अगे है, हाय हाय गल होने जड़ी मैं करन लगा वा। मेरे वीरो मैं राजी हाँ तुहाडे ते, पता नहीं फिर जिंदगी दे अंदर कदों मुलाकात होवे। सरकार ने फरमाया मिशकीजे दी गण बंद कर ले, घबराई नहीं, असां तेरा एक कतरा भी पानी दा नहीं ले आओ। ए गल जू ही हुजूर ने कीती ना ते मियां साहब कहंदे ने लग गई चोट मोहब्बत वाली, फिर इश्क नशे विच आ तन मन धन दी रही खबर न काई, ऐसा इश्क ने तीर चलाया। सर कदमों में रख के कुर्बान हो गया, पढ़ के कलमा मुसलमान हो गया। मौके का गवाह ना होना भी क्या है और कंड पीछे होना भी क्या है। रे वे मैं क्या सुनिया अल्लाह दिया महबूबा पानी जे देना सी आ उंगलियां चू ते इन्हां नू पहाड़ ते क्यों चाड़िया जे। हुजूर ने पानी कित्थू जारी कीता, जिन्हू इस गल का खतरा है भी को गले की रग शक ना फट जाए उच्चा बोलन नाल। ऐसा बोले चूंकि खड्डे भी रोड ते अस्पताल भी दूर है, ते जिन्हां नू इस गल का कोई डर फिक्र नहीं होते बोलो हुजूर ने उंगली पानी कित्थू जारी कीता। एक बार फिर हो जाए जरा सुनियो, पानी दे इत्थू जारी कीता ने ते इन्हां नू पहाड़ ते क्यों चाड़िया जे। मदीने दे ताजदार दी तसव्वुर दे आलम विच मिठी मिठी आवाज़ मेरे कान विच आई, मैं जावार ते उंगलियां तो उत्थे बैठे बैठे पानी दे चश्मे जारी कर देवार। लेकिन मैनू एक पता सी, एक मुल्ला उस तरह नाल सिर मुना के ताज़ा ताज़ा चिल्ला ला के मिंबर ते बवेगा ते लोकां नू आखेगा नबी को तो दीवार के पीछे का भी इलम नहीं। मैं उसके मुँह ते दही जमाना चाहना, भाई कलमा पढ़ के पैड़िया गुमराह ना हो जाई, तू ते दीवार के पीछे की बात करता है, मोहम्मद को पहाड़ के पीछे का भी इलम। फिर बोलो मेरे नाल तुसी ओ हाजिर ओ नाजिर, मेरे भले भी निगाह करना, मुसीबत विच जदू भी मैं पुकार। दौलत इश्क नबी
दिल में बसाए रखना, ये खजाना है लुटेरों से छुपाए रखना। ऐ मेरा पैगाम है, मैं 6 कुरान पाक दी आयतां पढ़ियां और 2 गैब तफसील नाल सुनाए। थकी है फिक्र रसा, मदा बाकी है, कलम है आबला पा, मदा बाकी है, उम्र भर लिखा, मदा बाकी है, वर्क तमाम हुआ, मदा बाकी है, सारी कायनात दे दरख्त कलमा बन जावन और समंदर ते दरिया स्याहियां बन जावन। खुदा की रहमत भी शुमार में नहीं आ सकती, मुस्तफा की मोहब्बत भी शुमार में नहीं आ सकती। असी कौन आ उन्हां दियां शाना बयान करने वाले। अज दी इस बजम दे विच मेरियां मावां भैणां बीबियां भी कसीर तादाद दे विच मौजूद हन, भाई आए, बजुर्ग आए, जवान आए। आइंदा तो बाद महफिल करानी है ना, इक्को ही नाथ खान बुलाना है, एक कारी साहब, एक नाथ खान और एक खतीब, ताकि जल्दी लोग सोवन, सवेरे उठ के नमाज पढ़न। मैं भी बड़ा लंबा पेंडा मारना है, यकीन जानो मेरा इरादा यह 35-40 मिनट मैं तकरीर मुकावगा, थोड़े शौक नाल तकरीर कर दीती है, राजी हो ना मेरे से, हैं पक्की गल लेना, आवा राजी रहे हो। मैं 1 घंटे तो ज्यादा खिताब किया है, बस 2 मिनट वास्ते गुजारिश करांगा, सारे अहबाब बैठे रहे हो। मेरा एक बच्चा, ये मेरा रफीक के सफर है, हमेशा मेरे नाल ही होना है और मैनू टाइम पर पहुँचाना इस बच्चे की जिम्मेदारी है, और मैं सुते आना ये जागना होना है और एक गड्डी चला रहा होना है। असी 6-6, 7-7 घंटे का सफर इको तकरीर वस्ती करने और बड़े दूर दूर इलाके चले जाने हैं, तो ये बच्चा मेरे नाल है, 2-4 फिक्रे पढ़ेगा। आप हजरात ने इनू पार नहीं समझना, इसनों बोझ नहीं समझना, ये 2-4 फिक्रे इस बच्चे दे जरूर सुनने। और ये बच्चा घरेलू तौर पर बेचारा किसी जाती परेशानी का शिकार है, अगर अच्छे लगन सुर गुर नहीं तकनी, जरूर बच्चे की हौसला अफजाई करनी है। मैं इंशाल्लाह दुआ करांगा, अल्लाह सखियां नूं अता फरमांदा है, बखीलां दे